बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ सब भी ठीक हो गए। मैं मोहम्मद अजमल बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज जो है ना आपको माशाल्लाह एक बब्बर शेर टाइगर प्योर गुलाबी में झालर में दिखा रहा हूँ माशाल्लाह टेढ़ा ब्रीडर। और माशाल्लाह दांतों में जो है ना पक्का खीरा कुर्बानी 2025 के लिए। एज जो है ना इसकी 12 महीने इसकी एज है। झालर देखे जिस तरह बछड़े की नहीं होती माशाल्लाह, ये चेक करें। झालर देखे डब्बल हड्डी में आ रहा है, एक्टिव माशाल्लाह। खड़े कानों में वीएपी और ब्राउन आंखों में आ रहा है झालर में माशाल्लाह। बच्चा देखें, खूबसूरती देखें, इसकी चाल ढाल हर चीज़ ओके माशाल्लाह। ये देखें, ये चेक करें बब्बर शेर टाइगर माशाल्लाह। झालर में जिस तरह बछड़े की झालर होती ना उसी तरह। और माशाल्लाह जो है ना पक्का खीरा 2025 की कुर्बानी के लिए। ये देखें 12 महीने इसकी एज है माशाल्लाह, कंफर्म 12 महीने। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरती देखें, प्योर गुलाबी आगे पीछे से माशाल्लाह। ये देखें झालर देखें माशाल्लाह। काफ़ी सारे दोस्त बोल रहे थे यार कोई ऐसा ब्रीडर टाइगर लेके आओ जो झालर में और प्योर गुलाबी में। और माशाल्लाह आंखें इसकी ब्राउन आ रही है माशाल्लाह, वीआईपी खूबसूरत माशाल्लाह। माशाल्लाह ये चेक करें, आपको चला फिरा के भी दिखा दे, प्योर गुलाबी आगे पीछे से। इसके दांत भी चेक कराते, ये चला फिरा के दिखा रहे हैं माशाल्लाह। बड़ा खूबसूरत झालर में आ रहा है। ये देखिए ये चला फिरा के दिखा रहे हैं, दूसरी साइड भी दिखा रहे हैं इसकी माशाल्लाह। प्योर गुलाबी माशाल्लाह आगे पीछे से। ये चेक करें माशाल्लाह झालर में आ रहा है। और जिससे भी सौदा करो पहले वीडियो कॉल पे जानवर देखो, फिर जो है ना पैसे भेजो माशाल्लाह। ये दिखा दूं आगे पीछे से प्योर गुलाबी। ये देखें दांत दिखा यार, ये देखें पक्का खीरा, 2 दांत भी हो रहा है माशाल्लाह। ये चेक करें, ठीक है ना। वो पास निकाल पीछे। ये देखें ये प्योर गुलाबी आगे पीछे से, ठीक है ना माशाल्लाह। ये चेक कर लें, ठीक है ना। ये पेट दिखा दूं इसका माशाल्लाह। ये चेक करें वजन में माशाल्लाह हैवी बड़ा ब्रीडर। काफ़ी सारे दोस्त बोल रहे थे यार कोई बकरियों के लिए ब्रीडर दिखाओ और कुर्बानी पे भी लग जाए, छोड़े यार। ये चेक करें माशाल्लाह। ये देखें, ये देखें, ये चेक करें आपके सामने चीज़ देखें। वीआईपी खूबसूरत नस्ली माशाल्लाह टेढ़ा अकल है। ये देखें माशाल्लाह, ये देखें बब्बर शेर टाइगर माशाल्लाह। ये चेक करें, ठीक है ना अकल यहाँ। ये देखें ये साइड दूसरी भी दिखा दूँ माशाल्लाह।